Hello everyone! Welcome to my channel Hindi CBC Classroom. Please subscribe to my channel and hit the bell button next to it so that you will get notification whenever I post a new video. I have created separate playlist in my channel for each and every class separately. So please check the description box below and select accordingly. So let's start today's topic. Today's topic is Class 8 Chapter 17, Barge or Samp. Barge means eagle, Samp means snake. So eagle and snake. समुद्र के किनारे ऊंचे पर्वत की अंधेरी गुफा में एक सांप रहता था सो अ स्नेक लिव्ड इन अ डार्क केव ऑन अ हाई माउंटेन नियर द सी साइड अंधेरी गुफा मीन्स डार्क केव समुद्र की तूफानी लहरें धूप में चमकती झिलमिलाती और दिन भर पर्वत की चट्टानों से टकराती रहती थी सो द वेव्स ऑफ द सी वुड शाइन एंड शिमर इन द सन एंड हिट द माउंटेन रॉक्स ऑल डे लॉन्ग पर्वत की अंधेरी घाटियों में एक नदी भी बहती थी सो घाटी मीन्स वैलीज सो रिवर ऑल्सो फ्लोर इन द डार्क वैलीज ऑफ द माउंटेन अपने रास्ते पर बिखरे पत्थरों को पत्थरों को तोड़ती शोर मचाती हुई ए यह नदी बड़े जोर से समुद्र की ओर लपकती जाती थी सो दिस रिवर इट वुड ब्रेक the scattered stone its uh, stones in its way then making a lo loud noise it would flow forcefully towards the sea samudra means sea jis jagah par nadi aur samudra ka milap hota tha milap means uh, the uh, place where they meet वहाँ लहरे लहरे means waves. लहरे दूध के झाग सी झाग means froth of the milk. सफ़ेद दिखाई देती थी सो वेयर दिस द रिवर एंड द सी वुड मीट दैट पॉइंट वुड लुक लाइक अ वाइट फ्रॉथ ऑफ मिल्क अपनी गुफा में बैठा हुआ सांप सब कुछ देखता करता सो द स्नेक वुड वॉच एवरीथिंग सिटिंग इन इट्स केव लहरों का गर्जन द रोरिंग ऑफ द वेव्स आकाश में छिपती हुई पहाड़ियाँ द माउंटेन्स दैट आर हाइडिंग इन द स्काई टेढ़ी मेढ़ी बलखाती हुई नदी की गुस्से से भरी आवाज़ें सो द साउंड ऑफ द एंग्री रिवर दैट फ्लोज इन इट्स क्रूक्ड पाथ अ ग्रेट फोर्स क्रूक्ड मीन्स दिग्जैक्ट पाथ कोई उसे सॉरी uh, वह मन ही मन खुश होता था कि इस गर्जन तर्जन के होते हुए भी वह सुखी और सुरक्षित है सो ही वॉज वेरी हैप्पी दैट ही यूज टू फील सो हैप्पी दैट डिस्पाइट दिस रोर एंड एंग्री रिवर फ्लोइंग ही इज हैप्पी एंड सेफ इन एट्स इन हिज प्लेस कोई उसे दुख नहीं दे सकता नो वन कैन गिव हिम सोरो सबसे अलग सबसे दूर यह अपनी गुफा का स्वामी है सो सेपरेटेड फ्राम एवरी वन एंड फार अवे फ्राम एवरी वन ही वॉज द मास्टर ऑफ हिस केव ना किसी से लेना न किसी से देना सो ही हैड नथिंग टू डू विथ अदर्स ही हैड नथिंग टू टेक एनीथिंग फ्रॉम अदर्स और गिव एनी दुनिया की भाग दौड़ छीना झपटी से वह दूर है ही इज अवे फ्रॉम द रेस एंड फाइट ऑफ द वर्ल्ड सांप के लिए यह सबसे बड़ा सुख था सो फॉर द स्नेक इट वॉज द ग्रेटेस्ट प्लेशर ही कुड है एक दिन एकाएक आकाश में उड़ता हुआ खून से लतपत एक बाज सांप की उस गुफा में आ गिरा सो वन डे वॉट हैपन वन डे ईगल हु फ्लाइंग इन द स्काई फेल इन टू दैट cave. हाउ सोक्ड इन ब्लड खून खून मीन्स ब्लड उसकी छाती पर कितने ही जख्मों जख्मों के निशान थे पंख खून से सने थे और अधमरा सा जोर शोर से हाफ रहा था

एज सोन एज ही फेल ऑन द ग्राउंड ही मर्ड ही मेड अ पेनफुल स्क्रीम एंड स्टार्टेड फ्लैपिंग हिज विंग्स ऑन द अर्थ डर से सांप अपने कोने में सिकुड़ गया सो वेन द ईगल फेल डाउन द स्नेक गॉड वेरी स्कैड सो आउट ऑफ यर वॉट ही डिड ही श्रिंक्ड इन अ कॉर्नर किंतु दूसरे ही क्षण उसने भाप लिया कि बास भाप लिया मीन्स ही रियलाइज्ड कि बाज जीवन की अंतिम सांसें गिन रहा है और उससे डरना बेकार है सो द स्नेक गॉट वेरी स्कैड बट द नेक्स्ट वेरी मोमेंट ही रियलाइज दैट द ईगल इज काउंटिंग हिज दाउंटिंग ब्रेथ लाइफ एंड सो ही इज हार्मलेस एंड देर इज नो नीड टू बी एफ्रेड ऑफ हिम यह सोचकर उसकी हिम्मत बंधी और वह रेंगता हुआ उस घायल पक्षी के पास जा पहुंचा

क्यों भाई इतनी जल्दी मरने की तैयारी कर ली वाई ब्रदर आर यू रेडी टू डाई सो सून बाज ने एक लंबी आ भरी ऐसा ही दिखता है कि आखिरी घड़ी आ पहुँची है लेकिन मुझे कोई शिकायत नहीं सो द ईगल सेट विध अ लॉन्ग साई इट लुक्स लाइक द लास्ट मोमेंट हैज़ कम बट आई हैव नो कम्पलेंट्स शिकायत मीन्स कंप्लेंट मेरी जिंदगी भी खूब रही भाई जी भरकर उसे भोगा है भोगा है मीन्स एंजॉयड सो ही इज टेलिंग आई माई लाइफ वॉज सो गुड गुड ब्रदर आई हैव एंजॉयड माई लाइफ विथ ऑल माई हार्ट सो आई डोंट हैव एनी कंप्लेंट दैट आई एम डाइंग सो अर्ली जब तक शरीर में ताकत रही कोई सुख ऐसा नहीं बचा जिसे ना भोगा हो सो एज लॉन्ग एज देर वॉज स्ट्रेंथ इन माई बॉडी देर इज नो हैप्पीनेस दैट इज लेफ्ट बिहाइंड दैट आई हैव नॉट एंजॉयड दूर दूर तक उड़ाने भरी है आकाश की असीम ऊंचाइयों को अपने पंखों से नाप आया हूं आई हैव ट्रेवल्ड फार एंड वाइड आई हैव मश्योर्ड द इंफिनिट हाइट ऑफ द स्काई विथ माई विंग्स तुम्हारा बड़ा दुर्भाग्य है कि तुम जिंदगी भर आकाश में उड़ने का आनंद कभी नहीं उठा पाओगे सो हिस्टेलिंग इट इज योर मिसफॉर्चुनेट और यू आर वेरी अनलकी दैट यू विल नेवर बी एबल टू एंजॉय फ्लाइंग इन द स्काई ऑल योर लाइफ सांप बोला आकाश आकाश को लेकर मैं क्या चाटूंगा सो द स्नेक सेट स्काई वॉट विल आई डू इन द स्काई आकाश में आखिर रखा क्या है वॉट इज एयर इन द स्काई क्या मैं तुम्हारे आकाश में रेंक सकता हूं कैन आई क्रॉल इन योर स्काई ना भाई तुम्हारा आकाश तुम्हें ही मुबारक नो ब्रदर कीप योर स्काई टू योर सेल्फ मेरे लिए तो यह गुफा बली है फॉर मी दिस केव इज गुड इतनी आरामदेह और सुरक्षित जगह और कहाँ मिलेगी आरामदेह मीन्स कम्फर्टेबल वेयर वुल्स वेयर एल्स वुड देयर बी सच ए कम्फर्टेबल एंड सेफ प्लेस सांप मन ही मन बास का बांस की मूर्खता पर हंस रहा था सो द स्नेक वॉज लॉफिंग इन माइंड एट द स्टुपिडिटी ऑफ द ईगल मूर्खता मीन स्टुपिडिटी वह सोचने लगा कि आखिर उड़ने और रेंगने के बीच कौन सा भारी अंतर है सो ही स्टार्टेड थिंकिंग वॉट इज द डिफरेंस बिट्वीन फ्लाइंग एंड क्रॉलिंग वॉट विल बी द डिफरेंस अंत में तो सबके भाग्य में मरना ही लिखा है शरीर मिट्टी का है मिट्टी में ही मिल जाएगा सो वॉट इज अ डिफरेंस बिट्वीन लाइक क्रॉलिंग एंड फ्लाइंग in the end it is written in everyone's destiny to die the body is our bodies made of clay and it will unite with the soil at the end achanak baaz apna jhuka hua sir uthaya upar uthaya aur uski drishti saap ki gufa ke or Ghumne lagi suddenly the eagle raised her bowed head and her eyes began to look around the snake's cave she was just

में एक भयानक दुर्गंध फैली हुई थी दुर्गंध मीन्स बैड स्मेल मानो कोई चीज वर्षों से पड़ी पड़ी सड़ गई हो सड़ना मीन्स रोटिंग सो देर वॉज ए टेरिबल ऑर्डर स्प्रेड इन द केव इन द डैम्प एंड डार्क प्लेस इट वॉज वेरी डैम्प एंड डार्क प्लेस एंड देर वॉज ए टेरिबल ऑर्डर स्प्रेड इट वॉज फीलिंग ए सेफ समथिंग वॉज रॉटिंग इन साइड फॉर इयर्स एंड ईयर्स So ज ने मुंह से एक बड़ी जोर की करुण चीख फूट पड़ी आह काश में सिर्फ एक बार आकाश में उड़ पाता सो द ईगल शाउटड और स्क्रीम्ड विथ अ डीप कंपैशन वॉट इट सेड आह आई विश आई कुड फ्लाई इन द स्काई जस्ट वन मोर लास्ट टाइम बाज की ऐसी करुण चीख सुनकर साफ कुछ सिटपटा सा गया सो हियरिंग द ईगल स्क्रीम एंड द विश द स्नेक वॉस लिट बिट अ लिटिल बिट शॉक्ड एंड सरप्राइज एक क्षण के लिए उसके मन में उस आकाश के प्रति इच्छा पैदा हो गई जिसके वियोग में बाज इतना व्याकुल होकर चटपटा रहा था सो फॉर अ मोमेंट अ डिसाइर अ रोस इन हिज हार्ट टुवर्ड्स द स्काई फॉर विच द ईगल वॉज सो डेस्परेट एंड स्पलटरिंग सो ही फेल्ड्स इट डिस फ्लाइंग इन द स्का ईगल वॉज सो डेस्परेट टू डू दैट सो ही फॉर हिमसेल्फो अ डिसायर रोस उसने बात से कहा यदि तुम्हें स्वतंत्रता इतनी प्यारी है तो इस चट्टान के किनारे से ऊपर क्यों नहीं उड़ जाने की कोशिश करते सो so ही सेट टू द ईगल इफ यू लव फ्रीडम सो मच वाई डोंट यू गो एंड ट्राई फ्लाइंग फ्रॉम द एड ऑफ दिस रॉक हो सकता है कि तुम्हारे पैरों में अभी इतनी ताकत बाकी हो कि तुम आकाश में उड़ सको सो देर अ चांस दैट इट इज पॉसिबल दैट यू स्टिल माइट हैव सम स्ट्रेंथ लेफ्ट इन यू एंड देन अगेन यू कैन फ्लाई इन द स्काई कोशिश करने में क्या हर्ज है सो ही uh, uh, wrong in trying baaz mein ek बाज में एक नई आशा a new hope arose in eagle's heart vah वह दूने उत्साह से अपने घायल शरीर को घसीटता हुआ चट्टान के किनारे तक खींच लाया सो अ न्यू होप एरोस इन साइड द ईगल्स हर्ट एंड ही ड्रैगड हिज वोन्टेड बॉडी टू द एड ऑफ द क्लिफ थ डबल एंथुसियासम और एनर्जी खुले आकाश को देखकर उसकी आंखें चमक उठी सो आफ्टर सींगय हिज आईज शाइंड बिकॉज ही वॉज फीलिंग वेरी हैप्पी उसने एक गहरी लंबी सांस ली और अपने पंख फैलाकर हवा में कूद पड़ा

पत्थर सा उसका शरीर लुढ़कता हुआ नदी में जा गिरा सो हिज बॉडी रोल्ड लाइक अ स्टोन एंड फेलिंग टू द रिवर एक लहर ने उठकर उसके पंखों पर जमे खून को धो दिया अ वेव अरोस्ड एंड इट वॉश द ब्लड दैट वॉज स्टोर्ड ऑन हज विंग्स उसके थके मांदे शरीर को सफेद फैन से ढक लिया ढक दिया सो so, इट द वेव कवर्ड द ईगल्स टायर्ड एंड वोन आउट बॉडी विथ वाइट फोम फिर अपने गोद में समेट कर उसे अपने साथ सागर की और ले चली एंड देन देव टुक हिम इन इट स्लैप एंड कैरिड हिम अलॉन्ग विद इट टू दोशन गोद में समेटकर मीन्स रैपिंग इन इट स्लैप लहरे चट्टानों पर सिर धुलने लगी मानो बाज की मृत्यु पर आंसू बहा रही हो सो दिगेन टू हिट ऑन द रॉक्स इफ टीयर्स वेर शेड एट द ईगल्स डेथ धीरे धीरे समुद्र के असीम विस्तार में बाज आंखों में ओंझल हो गया सो स्लोली द ईगल डिसपेयर इन द वॉस्ट सी चट्टान की खोकल में बैठा हुआ सांप बड़ी देर तक बाज की मृत्यु और आकाश के लिए उसके प्रेम के विषय में सोचता रहा सो द स्नेक सिटिंग इन द हॉलो ऑफ द रॉक केप्ट थिंकिंग अबाउट द ईगल्स डेथ एंड हिस्स लव फॉर द स्काई फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम आकाश की असीम शून्यता में क्या ऐसा आकर्षण छिपा है जिसके लिए बाज ने अपने प्राण गंवा दिए सो so ही on थिंकिंग Is there such a charm hidden in the infinite emptiness of the sky, for which the eagle lost his life? He gave up his life. वह खुद तो मर गया, लेकिन मेरे दिल का चैन अपने साथ ले गया। He himself died, but he took my calm heart also with him. Now I am very curious. न जाने आकाश में क्या खजाना रखा है। डोंप्ट इन द स्का खजाना मीन्स ट्रेशर एक बार तो मैं भी वहां जाकर उसके रहस्य का पता लगाऊंगा चाहे कुछ देर के लिए ही हो वंस आई गो देर एंड फाइंड आउट ही सीक्रेट इवन इफ इट इज ओनली फॉर समाइम कम से कम उस आकाश का स्वाद तो चख लूंगा

धूप में क्षण भर के लिए सांप का शरीर बिजली की लकीर सा चमक गया फॉर अ मोमेंट इन द सन स्नेक्स बॉडी ग्लोड लाइक अ लाइटनिंग किंतु जिसने जीवन भर रेंगना सीखा था वह भला क्या उड़ पाता बट हैज लर्न टू क्रॉल हिज होल लाइफ हाउ ही फ्लाई नीचे छोटी छोटी चट्टानों पर धप से जा गिरा

सो so, उड़ने का यही आनंद है भर पाया मैं तो सो द स्नेक स्टार्टेड लॉफिंग ही ही फेल्ट दिस इज सो दिस इज अ जॉय ऑफ फ्लाइंग आई हैव गॉट इनफ पक्षी भी कितने मूर्ख हैं दिस बर्ड्स आर ऑल्सो वेरी फूल्स दे आर जस्ट फूल्स धरती के सुख से अनजान रहकर आकाश की ऊंचियों को नापना चाहते हैं बींग अन अवेयर ऑफ द प्लेशर्स ऑन द अर्थ दे वॉन्ट टू मेशर द हाइट्स ऑफ द स्काई दीज आर बर्थ्स किंतु अब मैंने जान लिया कि आकाश में कुछ नहीं रखा बट नाउ आई अंडरस्टूड दैट देर इज नथिंग दैट इज केप्ट इन द स्काई केवल ढेर सी रोशनी के सिवा वहाँ कुछ भी नहीं शरीर को संभालने के लिए कोई स्थान नहीं कोई सहारा नहीं देर इज नथिंग बट लॉस एंड लॉर्ड्स ऑफ लाइट इन द स्काई देर इज नो प्लेस और सपोर्ट इन ऑर्डर टू मेंटेन द बॉडी बैलेंस फिर वे पक्षी किस बूते पर इतनी ढींग हाँकते हैं देन ऑन वॉट बेसिस दिस बर्ड बोस्ट सो मच अबाउट द स्काई किस लिए धरती के प्राणियों को इतना छोटा समझते हैं

सीन द स्काई एंड सीन अलॉट नाउ नोवन कैन चीट मी बास तो बड़ी बड़ी बातें बनाता था आकाश के गुण गाते थकता नहीं था उसी की बातों में आकर मैं आकाश में कूदा था दी बिग बिग थिंग्स अबाउट द स्काई गेट टायर्ड ऑफ सिंगिंग द क्वालिटीज ऑफ द स्का ओनली आई जम्प इन टू द स्काईश्वर भला करे मरते मरते बच गया बिकॉज ऑफ द गॉड्स ग्रेस और गॉड्स ब्लेसिंग आई सर्वाइव फ्राम डाइिंग अब तो मेरी यह बात और भी पक्की हो गई कि अपनी खोखल से बड़ा सुख और कहीं नहीं है सो नाव आई हैव मेड श्योर दैट देर इज नो ग्रेटर हैप्पीनेस इन द वर्ल्ड देन माई हॉलो केव धरती पर रेंग लेता हूँ मेरे लिए यह बहुत कुछ है आई क्रॉल ऑन द अर्थ दिस इज लॉर्ड फॉर मी मुझे आकाश की स्वच्छता से क्या लेना देना सो वॉट इज देयर वॉट डू आई हैव टू डू विद द फ्रीडम ऑफ द स्काई ना वहाँ छत है ना दीवारें हैं ना रेंगने के लिए जमीन है देर इज नो रूफ नो वॉल्स नो ग्राउंड टू क्रॉल मेरा तो सिर चकराने लगता है माई हेड स्टार्ट स्पिनिंग दिल कांप कांप जाता है माई हार्ट ट्रम्बल्स और बीट्स वेरी फास्ट अपने प्राणों को खतरे में डालना कहाँ की चतुराई है सो आई डोंट सी एनी स्मार्टनेस इन एंडेंजरिंग योर ओन लाइफ सांप चतुराई मीन्स स्मार्टनेस सांप सोचने लगा कि बाज अभागा था जिसने आकाश की आज़ादी को प्राप्त करने में अपने प्राणों की बाजी लगा दी सो दे स्नेक स्टार्टेड थिंकिंग और बिगैन टू थिंक दैट द ईगल वॉज वेरी अनलक्की लाइफ जस्ट बिकॉज ही वॉन्टेड टू एंजॉय द फ्रीडम ऑफ फ्लाइंग इन द स्काई किंतु कुछ देर बाद सांप के आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा बट आफ्टर वाइल द स्नेक वॉज सो सरप्राइज टू हियर समथिंग उसने सुना चट्टानों के नीचे से एक मधुर रहस्यमय गीत की आवाज उठ रही है

म आउट ऑफ स्केव एंड लुकड डाउन इन टू द रॉक सूरज की सुनहरी किनरों में किरणों में समुद्र का नीला जल झिलमिला रहा था द ब्लू सी वॉटर व शिमरिंग इन द गोल्डन रेस ऑफ द सन चट्टानों को भिगोती हुई समुद्र की लहरों में गीत के स्वर फूट रहे थे The sound of the song was bursting in the waves of the sea soaking the rocks. लहरों का यह गीत दूर-दूर तक गूंज रहा था। The songs of the wave the song of the waves was echoing far and wide. सांप ने सुना लहरें मधुर स्वर में गा रही है। So the snake heard that the waves are singing in a melodious melodious voice. हमारा यह गीत उन साहसी लोगों के लिए है जो अपने प्राणों को हथेली पर रखे हुए घूमते हैं सो द वेव्स वे सिंगिंग अ सॉन्ग दैट आवर सॉन्ग इज फॉर दोज करेजियस पीपल हु रोम अराउंड विद देयर लाइफ ऑन देयर पाम दैट इज दे आर नॉट अफ्रेड ऑफ देयर डेथ चतुर वही है जो प्राणों की बाजी लगाकर जिंदगी के हर खतरे को बहादुरी से सामना करें सो द पीपल

जिंदगी के अंधेरे में प्रकाश फैलाएगी और साहसी बहादुर दिलों में स्वतंत्रता और प्रकाश के लिए प्रेम पैदा करेगी बट द टाइम इज नॉट फार वेन एवरी ईच एंड एवरी ड्रॉप ऑफ योर ब्लड विल स्प्रेड लाइट इन द डार्कनेस ऑफ लाइफ इट विल क्रिएट फ्रीडम एंड लव फॉर एंड लाइट इन करेजियस एंड ब्रेव हार्ट्स तुमने अपना जीवन बलिदान कर दिया किंतु फिर भी तुम अमर हो यू हैव सेक्रीफाइज योर लाइफ बट स्टिल यू आर इमोर्टल यू नॉट डाई इन द हार्ट ऑफ करेजियस एंड स्ट्रोंग पीपल जब कभी साहस और वीरता के गीत गाए जाएंगे तुम्हारा नाम बड़े गर्व और श्रद्धा से लिया जाएगा वेन

so just uh, let us just summarize it what happened there was a snake living in a cave he was uh, far and uh, alone from the uh, whole world he lived uh, all alone in his cave so he was not afraid of anyone he was very happy that he is safe and comfortable he is living in a safe and comfortable place one day what happened one day an eagle who was flying in the sky fell into the snake's cave it was fully soaked in blood it had wounds on its chest and his feathers were soaked in blood. He was ho uh, half died. So he was very weak and. Uh, he started flapping his wings and all so the snake first he uh, got very scared that eagle has come then when he found out that he is breathing his last bre bre uh, breaths of life he felt okay so now there is no need to be afraid and he went to the eagle and asked uh, are you uh, are you ready to guy uh, die so soon so eagle said uh, yeah i think my last moment has come but still i have no compla complaint i have lived my long very happily and i have enjoyed each and every uh, thing in my life i have uh, seen the infinite height of the sky so i don't feel uh, that i am unlucky but i think you are unlucky because you will never be able to enjoy flying in the sky your whole life but the snake said uh, i i have no interest in flying in the sky and all what is there in the sky but hearing uh, then eagle again said no no uh, it is very nice to fly in the sky and uh, if i get a single chance to sky in the sky uh, to fly in the sky i'll be very happy so hearing all this the snake also had a desire inside his uh, heart that okay uh, i too want to fly in a sky for once so what he said he uh, said to the eagle that if you are so desperate to fly in the sky why don't you go to the cliff and jump maybe you would have some uh, strength in your uh, in yourself and you can fly so eagle said oh, there is nothing wrong in trying that so let's try that and eagle uh, dragged his body and jumped off the cliff but what happened the, his body was not that strong and he fell into the river uh, sorry fell into the river and his blood uh, his blood was all over the river and the waves took him with him and it went to the ocean so the eagle died there was nothing uh, that uh, nothing uh, there was no strength left in the eagle's body then the snake thought oh my god he sacrificed his life in order to just to uh, fly in the sky so what not uh, why not we uh, i'll also try that then snake the, did the same thing he went off the cliff and jumped but what happened he had crawled uh, his whole life he has just crawled so he don't know how to fly and he fell into the rock and he was lucky that god's grace he was uh, alive because it was very dangerous for him to jump of the cliff but uh, what happened then uh, he understood that oh there is nothing uh, there in sky it is very dangerous and the birds are fools or stupids to fly uh, all over the sky and not enjoying the nature of the earth so he thought okay the birds are foolish i will not try again but for uh, all of a sudden what happened the waves started singing a song and he was so surprised to hear that because the uh, waves were saying the eagle is very courageous and very brave they were saying uh, uh, the eagle has shed his precious blood for with while fighting enemies and so every drop of his blood will spread light in the darkness of life and it will create freedom and love for light in the courageous and brave heart people so they said uh, the eagle has sacrificed his life but still he is immortal because he will be alive in everybody's heart that is uh, brave and courageous and uh, they said that whenever songs of courage and bravery will be sung at that time uh, his name that is eagle's name will be taken with great pride and respect so that's all. They then at last they said that our song is for those crazy people who don't fear death even after dying. So uh, that's all about this chapter. I hope you understood the chapter. Please don't forget to subscribe to my channel and do let me uh, know in the comment section below what chapter should I teach next. Thank you.